इन पंछियों की आवाज सुनकर तुम्हारी पैंट गीली हो जाएगी। मजाक से हट के लास्ट वाला तो और भी खतरनाक है। सबसे पहले बात करते हैं कॉमन लून की। जो पक्षी ऐसा आवाज निकलता है जैसे कोई हॉरर मूवी का डरावना साउंड हो। ये रहा उसकी आवाज। अगले वाले पक्षी का नाम जानने से पहले वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए, वरना ये शुतुरमुर्ग आप पर हमला कर देगा। और कमेंट में अपने फेवरेट बर्ड का नाम जरूर बता दीजिए। अब बात करते हैं शूबिल की। इसका खौफनाक रूप और गहरी आवाज सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। जब यह हूँ करता है तो ऐसा लगेगा जैसे किसी खौफनाक मशीन की आवाज निकल रही है। ये रहा उसकी आवाज।